گئے تھے ناظرین چھوٹے سے نینو نے سے پیار سے بریک کے ساتھ. میں کتنے مزے سے بولتی ہوں نا, اصل میں ہمارا بریک ہی اتنا چھوٹا سا ہوتا ہے تو مجھے اتنے پیار سے بولنا پڑتا ہے کہ چھوٹا سا ننا منا سا پیارا سا بریک. ایک کالر موجود ہیں اور ہمارے ساتھ کال ہے, دیکھتے ہیں کہ کون ہے, کہاں سے ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام نبیلہ اعجاز, کیسی ہیں؟ نبیلہ آج تو پہلی بات یہ کہوں گی آپ ماشاء اللہ بہت فریش اور پیاری لگ رہی ہو. بہت شکریہ. اچھا اور آج آپ کا ٹاپک اچھا ہے. میں ایک بات خاص طور پہ آج بتانا چاہتی ہوں. جی جی. آپ نے کہا کہ کبھی موقع ملے زندگی میں تو کسی کے لیے کیا کرنا چاہیں گی. جی جی. تو میرا بہت عرصے سے دل ہے, تو میں نے ابھی ایک سماجی کارکن ہے ان کو میسج بھی دکھایا ہے اور اپنے میاں سے بھی ڈسکس کیا کہ میرا ایک دل ہے کہ کبھی کسی چینل کے ذریعے یا کہیں سے بھی مجھے کوئی موقع ملا تو میں خود جاؤں گی باقاعدہ گھر گھر بیل بجا کے 10 روپے سے اسٹارٹ کروں گی اور جو جتنا دینا چاہے کہ 5 روپے 10 روپے 100 روپے وہ کر کے میں ایک شخص جہاں بچوں اور ان کو شیلٹر ہومس ہوتے ہیں یا کوئی ضرورت ہوتی ہے وہاں پہ دینا چاہتی ہوں. زبردست زبردست. میرا خواب ہے کہ میں انشاءاللہ کوشش کروں گی ہو جائے. انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے مقصد میں کامیاب کرے. بہت زبردست, بہت اچھی سوچ ہے آپ کی. جی وہ میں سناؤں؟ ہاں بالکل سنائیے بالکل. ان لوگوں کے لیے جو کسی کا احساس نہیں کرتے یا کچھ ہے, بس مجھے غزل پسند ہے تو میں ٹھیک ہے. ہاں ہاں بالکل سنائیے. کھڑی ہو تمہیں کیا غم, چلی جانا میں ڈوب رہا ہوں ابھی ڈوبا تو نہیں. زبردست نبیلہ, بہت آپ ہمیں بہت اچھا لگتا ہے کہ آپ ڈیلی کال کرتی ہیں ہمارے پروگرام پہ اور ڈیلی کوئی نہ کوئی اچھا سا سانگ گاتی ہیں اور آج تو آپ نے کمال ہی کر دیا. ٹاپک کے حساب سے آپ نے غزل گنگنائی, بہت ہی اچھی. نہیں نہیں جہاں پہ آپ موجود ہیں میں اس ادارے سے ڈیل کر چکی ہوں ماشاء اللہ. یہ ادارہ میں کہوں گی بہت ہی اچھا, بہت ہی اچھا ادارہ ہے, لوگوں کو یہاں سے ستارہ بن کے بھیجتا ہے, بس میں اس چینل کے لیے یہ بات کروں گی. بہت شکریہ نبیلہ, ڈھیر ساری پیار اور محبت کا آپ کے. ٹھیک ہے اوکے, تھینک یو سو مچ کال کرنے کے لیے. نبیلہ ہمارے ساتھ موجود تھی اور انہوں نے ٹاپک کے حوالے سے گفتگو کی, تو میں آپ بھی ریپیٹ کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ کو موقع ملے کسی کا احساس کرنے کا تو آپ کس کا احساس کریں گے اور کیوں کریں گے اور کس طرح کریں گے, تو اس کے لیے آپ ڈائل کر سکتے ہیں. ہمارا نمبر آپ لوگوں کی ٹی وی اسکرین پہ اپیئر ہو چکا ہے 0213858907, اس کے ذریعے آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایف بی پر بھی ہمارا پیج موجود ہے, تو اس کے ذریعے بھی آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ آپ کس کا احساس کرنا چاہتے ہیں اور کیوں احساس کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ احساس ہر کسی کے دل میں موجود ہوتا ہے. ایسا کرتے ہیں کہ ہم سانگ کی طرف نہیں جاتے, کال لے لیتے ہیں. کال کون ہے ہمارے ساتھ؟ ہیلو جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ نہیں تو میں بات کر رہی ہوں چاچی سے. میں نے پہلے بھی ایک دو بار آپ کو کال کی ہے, شاید آپ کو یاد ہو. جی بالکل مجھے یاد ہے, ہم پہ یہ کس نے ہرا رنگ ڈالا. ارے واقعی آپ کو یاد ہو؟ جی بالکل, مجھے اپنے سارے کالر یاد رہتے, میری یادداشت بہت اچھی ہے. اتنے سارے ایونٹس کے باوجود آپ نے مجھے یاد رکھا. ہاں میری یادداشت اصل میں بہت اچھی ہے. ماشاءاللہ مجھے یاد رہتے سب. آپ کی اسی طرح چلتی رہے یادداشت, آپ ہمیں یاد رکھے. جی تو اچھا جا رہا ہے, مجھے اچھا لگ رہا ہے. تو میری ایک پاکستانی سانگ کی فرمائش ہے. جی جی. آج ہی پوری ہو گئے تو ویل اینڈ گڈ. ہاں جی بتا دیجیے, ہم کوشش کریں گے آج پلے کر سکیں گے کیونکہ آپ کو آئیڈیا ہوگا. آج میں ہے یہ سما موت کا کارواں, ساتھ ہے ہم سفر لے چلا ہے کہاں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, سنگر کا نام کیا بتایا آپ نے؟ مانا کی آواز میں. ٹھیک ہے. اچھا شبانہ, ٹاپک کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی کہ اگر آپ کو موقع ملے کسی کا احساس کرنے کا؟ یہ ہے کہ بے سہارا لڑکیاں ہیں, ان کے لیے کوئی اپرچونیٹی ایسی ہونی چاہیے کہ بندہ ان کو اڈاپٹ کر لے. جو کر سکتے ہیں تو وہ کریں, بہت اچھا ہے ان کے لیے. جی جی صحیح ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے شبانہ, بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اوکے اللہ حافظ. ہاں شبانہ ہمارے ساتھ موجود تھی اور اب ہم سانگ کی طرف جا رہے تھے, پھر ہمارے پاس کال آ گئی تھی تو ہم نے کال شامل کر لی تھی, تو ایسا کرتے ہیں کہ جلدی سے سانگ کی طرف چلتے ہیں, ایسا نہ ہو کہ دوبارہ سے کوئی کال آ جائے. تو ہم سانگ پلے کر دیتے ہیں اور سانگ ہمارے پاس بہت ہی اچھا سا ہے. اچھا آج سارے پرانے پرانے سانگ ہیں اور یہ تمام میں کالر کی فرمائش پہ پلے کر رہی ہوں سانگ. تو ہمارے پاس ایک سانگ ہے لگ جا گلے کہ پھر یہ ہنسی رات ہو نہ ہو,
और ये कल नायला खान कोयटा से जो हमारे साथ मौजूद होती है हमारी रेगुलर कॉलर, इनकी फरमाइश में हम प्ले करने जा रहे हैं। एंजॉय कीजिएगा। ने गाना प्ले किया था आपके लिए बहुत ही खूबसूरत सा लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो ना हो, और मैं साथ साथ यहाँ पे इस गाने को एंजॉय कर रही थी, साथ साथ गा रही थी। बहुत ही खूबसूरत सा गाना था। कभी कभी इतने जो सैड सॉन्ग होते हैं, इतने स्लो सॉन्ग होते हैं, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? दा मैं बिल्कुल ठीक ठाक। क्या सुनना चाहेंगी? सबसे पहले तो आप ये बता दीजिए मुझे। ओहो, इतना खूबसूरत सॉन्ग। अखियों के झरोकों से मैंने देखा जो बावरे, तुम दूर नजर आए।
हाँ ऐसे ही है ना कुछ शायद। ठीक है, हम आपके लिए प्ले करेंगे। टॉपिक के हवाले से बताइए कि अगर आपको मौका मिले किसी का एहसास करने का तो आप किसका एहसास करेंगी, क्यों करेंगी और कैसे करेंगी? मैं पहले देखूंगी अपने रिश्तेदारों में कोई अगर ऐसा होता है तो मैं पहले उनकी मदद करना चाहूंगी। जबरदस्त। और फिर उसके बाद मैं ऐसे करती रहती छोटे मोटे जो किसी को जाहिर नहीं करती इतना। मुझे आपकी आवाज़ समझ नहीं आई, दोबारा कहिएगा। फिर उसके बाद कह रही मैं अपने पहले रिश्तेदारों में देखती हूँ कोई ऐसा होता है तो उनकी मैं मदद करती हूँ। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, जबरदस्त। क्योंकि रिश्तेदारों का भी हम पर हक होता है, हम पर रिश्तेदारों का भी बहुत हक होता है, तो हमें पहले उनकी ही हेल्प करनी चाहिए। फिर उसके बाद मैं देखती हूँ कि अगर छोटे मोटे जो होते हैं मैं वो करती ही रहती हूँ तो ये हिसाब नहीं होता उनका। हाँ, बहुत अच्छी बात है, बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने के लिए जनाब। हमारे तमाम ही जितने भी हमारे कॉलर आ रहे हैं वो सबके अंदर मैंने कहा एहसास होता है, तो हमारे जितने भी कॉलर हैं वो भी तमाम बड़े एहसास हैं और सबके दिलों में एक नरम गोशा मौजूद है और सब अपनी अपने आइडियाज़ अपने अपने ख्याल शेयर कर रहे हैं कि अगर हमें इतनी अपॉर्चुनिटी मिली या हमारे साथ ऐसा हुआ तो हम उस हिसाब से सबकी हेल्प करेंगे। आपदा हमारे साथ मौजूद थी और इन्होंने कहा कि जनाब जो हमारे रिलेटिव होते हैं मैं उनकी मदद करती रहती हूँ, इसके अलावा जो दूसरे लोग हैं उनकी भी मदद मैं करती रहती हूँ। अच्छा जी, सॉन्ग की तरफ चलते हैं, बल्कि सॉन्ग प्ले कर देते हैं, देखते हैं कि हमारे पास नेक्स्ट सॉन्ग कौन सा है। और नेक्स्ट सॉन्ग भी बहुत ही खूबसूरत सॉन्ग है। अच्छा, इसको मैं बता देती हूँ, बहुत सारे नाम मुझे कल बताए थे डेडिकेट करना है। इमरान ने हमें इस सॉन्ग की फरमाइश की थी, तेरे नाम हमने किया है जीवन अपना सारा सनम, और इन्हें डेडिकेट करना था अपने फ्रेंड्स को, सलीम को डेडिकेट करना था और उमैद को डेडिकेट करना था और इमरान को डेडिकेट करना था और दाऊद को डेडिकेट करना था। तो इमरान की तरफ से इनके जितने भी फ्रेंड हैं उनको हम ये सॉन्ग डेडिकेट करते हैं, तेरे नाम हमने किया है जीवन अपना सारा सनम। एंजॉय कीजिएगा इस सॉन्ग को। जिंदगी का गुजारा सनम हो, जिंदगी
तुझको देखा चांद सितारों में, विरहा की अग्नि में पल पल तपती है, अब तो सांसें तेरी माला जपती है। हर सितम है गवारा सनम, हो हर सितम है गवारा सनम। गाना एंजॉय करके वापस आ गए जो इमरान के लिए सारे फ्रेंड्स को डेडिकेट किया था। हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, इनसे बातचीत करते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, कौन है हमारे साथ? यास्मीन इकराम जी, हमारी कल की कॉलर, आपने कल कॉल की थी हमें, कैसे हैं आप? मैंने आपको पहचान लिया? जी बिल्कुल पहचान लिया, मैंने कहा ना मेरी याददाश्त बहुत अच्छी है, मुझे अपने सारे कॉलर याद रहते हैं। मैं आपको एक बहुत अच्छा सा गाना सुनना चाहती हूँ। जी बताइए, कौन सा अच्छा सा गाना सुनना चाहती हैं आप? मैं अच्छा सा गाना अंजुमन फिल्म का कोई सा भी आप सुना सकती हैं। कौन सी मूवी का? अंजुमन फिल्म का। अरमान फिल्म का? अंजुमन फिल्म का कोई भी अच्छा सा सॉन्ग बता दें हमें तो ज्यादा आसानी रहेगी। कोई भी अच्छा सा अंजुमन मूवी का, चले ठीक है। असल में यास्मीन बात, आप दिल की अंजुमन में, हाँ उसने बनकर आ गए, ऐसे ही है शायद। ठीक है यास्मीन, असल में अभी तो क्या है कि हमारे प्रोग्राम की टाइमिंग बिल्कुल ख़त्म हुआ जाती है, शायद थोड़ी सी देर में मजीद आप लोगों के साथ हूँ, तो कल के प्रोग्राम में मैं आपकी फरमाइश लाजमी पूरी करूँगी। ठीक है, ठीक है। अच्छा आप ये बताइए कि अगर आपको एहसास करने का किसी का मौका मिले तो आप किसका एहसास करेंगी? मैं गरीब बच्चे जो है ना। जी हेलो। जी जी बोलिए। गरीब बच्चे जो बेचारे छोटे छोटे से कचरा बीनते हैं, मेरा दिल चाहता है कि मैं उनको पढ़ाऊ लिखाऊ, कुछ होना जाना चाहिए उनमें, वो बच्चे मासूम से सारा दिन कूड़ा करकट बीनते हैं। बिल्कुल, बहुत जबरदस्त जबरदस्त यास्मीन, बहुत अच्छी आपकी भी सोच है, अल्लाह ताला आपको आपके मकसद में कामयाब करे अगर आपकी इतनी अच्छी सोच है, क्योंकि जब इंसान की सोच होती है तो फिर अमल होता है, तो अगर आपकी इतनी अच्छी सोच है तो हम चाहेंगे कि इस पे अमल भी हो और आप इसमें कामयाब भी रहें। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए, अल्लाह हाफिज़। यास्मीन हमारे साथ मौजूद थी और इन्होंने हमें कल भी कॉल की थी और हम इनके लिए सॉन्ग लाजमी प्ले कर देंगे। अभी हम एक सॉन्ग की तरफ चलते हैं और उसकी फरमाइश हमें की थी बीनिश ने, कल बीनिश ने कॉल की थी और जब हम ऑफ एयर थे तो उन्होंने कॉल की थी और सॉन्ग सुनना चाहा था बाबा की रानी हूँ, तो बीनिश के लिए हम ये सॉन्ग प्ले करना चाहेंगे, इन्जॉय कीजिएगा। मैं मम्मा जितनी सुंदर लग रही हूं? Thank you.
बहुत ही खूबसूरत सॉन्ग हम एंजॉय कर रहे थे। बीनिश की फरमाइश पे बाबा की रानी हूँ और यहाँ पे मेरे पास थोड़ा सा टाइम है तो मैं चाहूँगी कि आप लोगों ने जो मुझे एफबी पे टैक्स किए हैं वो शामिल कर लूँ। जनाब हमारे साथ हमारे पास डेली जो फर्स्ट टैक्स आता है वो वक्कार का आता है और वो हमारे पास मौजूद होते हैं हमेशा एफबी पर, एफबी के पेज पर वो हमारे साथ मौजूद होते हैं और वो कहते हैं कि जनाब आजकल के दौर में जो भाई हैं भाई भाई का ही एहसास नहीं करते, तो अगर भाई भाई का एहसास कर ले तो वो भी बहुत बड़ी बात होती है। बिल्कुल जनाब वक्कार आपने बिल्कुल ठीक कहा। उसके अलावा हमारे साथ मिनाहिल मौजूद है। मिनाहिल कहती हैं आज का टॉपिक भी बहुत अच्छा है और सॉन्ग भी बहुत अच्छे जा रहे हैं। अच्छा जी, उसके साथ हमारे साथ लाइबा मौजूद हैं और लाइबा कहती हैं कि जनाब मैं जो बच्चे छोटे छोटे होते हैं जो गाड़ियों गाड़ी वगैरह के, हाँ इन्होंने यही लिखना चाहा है कि शायद जो गाड़ी के शीशे वगैरह साफ़ कर रहे होते हैं उनका एहसास करना चाहूँगी। ठीक है जी लाइबा, बहुत शुक्रिया आपने हमें टैक्स किया। सॉन्ग की तरफ चलते हैं और सॉन्ग हम प्ले करना चाहेंगे, सॉन्ग जावेद साहब की फरमाइश में हम प्ले करना चाहेंगे। अगर जावेद साहब देख रहे हैं तो जनाब देख लीजिए, मैं आपका सॉन्ग अगेन प्ले करने जा रही हूँ और आप मुझसे फिर शिकायत करते हैं कि मैंने आपका सॉन्ग प्ले नहीं किया। एक चीज़ मांगते हैं, इंजॉय कीजिएगा। चीज़ मांगते हैं क्या? एक चीज मांगते हैं हम तुमसे पहली बार, एक चीज मांगते हैं हम तुमसे पहली बार। पहली चीज का नाम बताओ। देखो हम पर शक ना लाओ, उल्टी सीधी चीज कभी ना मांगे सच्चा प्यार। एक चीज मांगते हैं हम तुमसे पहली बार, एक चीज मांगते हैं। से पहले क्या करना, मांगो पापा कुछ भी मांगो। मांगो हाँ हाँ, दिल पर रख कर हाथ करो पहले हमसे इकरार। एक चीज मांगते हैं हम तुमसे पहली बार, एक चीज मांगते हैं। यही आए मेरे सपने तो ये करना दे इनकार। एक चीज मांगते हैं हम तुमसे पहली बार, एक चीज मांगते हैं। साया मांगू तो क्या होगी बस रंग रूप का ये सरमाया, मांगू तो क्या होगी ना ना। कहो तुम्हारी बाहों में मैं रह सकता हूँ, अभी नहीं। क्या इन होठों को मैं अपना कह सकता हूँ, अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं कि जाने किस दिन टूटेगी दीवार। एक चीज मांगते हैं हम तुमसे पहली बार, एक चीज मांगते हैं हम तुमसे पहली बार। पहले चीज का नाम बताओ। देखो हम पर शक ना लाओ, अब जो मिलना। अच्छा जी, अब जो मिलना बांध के सहरा ही मिलना सरदार। तो अगले इतवार जी सरकार। अच्छा है त्योहार।
जाया कर रहे थे, गाना जाया करके वापस आ चुके हैं, तो आप लोगों के एक दो टेक्स्ट में शामिल करती हूँ और फिर इसके बाद आपसे इजाज़त चाहूँगी। जनाब हमारे साथ तौसीफ मौजूद हैं और तौसीफ कहते हैं कि मैं ज़ईफ लोगों का एहसास करना चाहूँगा जो ज़ईफ़ हो जाते हैं, जो बुज़ुर्ग हजरात होते हैं। बहुत अच्छी बात आपने तौसीफ कही और ऐसे ही मैंने एक आप लोगों को वाक्य सुनाया था आज, जो रियल मैंने देखा अपनी आँखों से और मुझे बहुत अच्छा लगा। अच्छा जी, उसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं मिनाहिल का टैक्स हमने शामिल कर लिया था और हमारे साथ रिजवाना मौजूद है और रिजवाना भी कहती हैं कि मुझे गरीब लोगों का मतलब एहसास करना है और हमें करना चाहिए, जो हमसे थोड़े से कमतर लोग हैं उनका हमें एहसास करना चाहिए। बिल्कुल ठीक रिजवाना, बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का जो मेरे साथ मौजूद है। यहाँ आप अपनी हो सनादिल अब्बासी को इजाज़त दीजिएगा इस दुआ के साथ कि जहाँ रहें खुश रहें, हंसते रहें, मुस्कराते रहें। अल्लाह ताला आपको, आपके अहले खाना को और हमारे वतन पाकिस्तान को नजर बस से बचाए। फिर मानुल्ला चाचा, बाय बाय। गाने जाए करके वापस आ चुके हैं, तो आप लोगों के एक दो टेक्स्ट में शामिल करती हूँ और फिर इसके बाद आपसे इजाज़त चाहूँगी। जनाब हमारे साथ तौसीफ मौजूद हैं और तौसीफ कहते हैं कि मैं ज़ईफ़ लोगों का एहसास करना चाहूँगा जो ज़ईफ़ हो जाते हैं, जो बुज़ुर्ग हजरात होते हैं। बहुत अच्छी बात आपने तौसीफ़ कही और ऐसे ही मैंने एक आप लोगों को वाक्य सुनाया था आज, जो रियल मैंने देखा अपनी आँखों से और मुझे बहुत अच्छा लगा। अच्छा जी, उसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं मिनाहिल का टैक्स हमने शामिल कर लिया था और हमारे साथ रिजवाना मौजूद है और रिजवाना भी कहती हैं कि मुझे गरीब लोगों का मतलब एहसास करना है और हमें करना चाहिए, जो हमसे थोड़े से कमतर लोग हैं उनका हमें एहसास करना चाहिए। बिल्कुल ठीक रिजवाना, बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का जो मेरे साथ मौजूद है। यहाँ आप अपनी हो सनादिल अब्बासी को इजाज़त दीजिएगा इस दुआ के साथ कि जहाँ रहें खुश रहें, हंसते रहें, मुस्कराते रहें। अल्लाह ताला आपको, आपके अहले खाना को और हमारे वतन पाकिस्तान को नजर बस से बचाए। फिर मानुल्ला चाचा, बाय बाय।